Hello students, my name is Pratap Pandey and I welcome you all in Padhai Made Easy. And today the chapter that we are going to study, that is Ishwaran the Storyteller. And this story is written by R.K. Lakshman. R.K. Lakshman, now he is no more, and he was one more quality that he was having. That was actually he was a sketch artist. वो एक्चुअली में एक आर्टिस्ट भी थे और एक जो है राइटर भी थे। तो और उनकी कहानियां जो क्या होती थी, हमेशा अम्यूजिंग, बहुत ही फनी, बहुत ही मजेदार कहानियां हुआ करती थी। एक्चुअली आर के लक्ष्मण के बारे में आपने जो है एक टीवी सीरियल भी आता कुछ दिन पहले आ रहा था, आपने शायद देखा होगा। तो ये वही आर के लक्ष्मण है, इन्होंने ही ये कहानी लिखी है, ईश्वरन द स्टोरी टेलर। आइए देखते हैं ईश्वरन कौन है और कैसा, मतलब कैसी कहानियां सुनाता है वो, उसके बारे में चैप्टर है। चलिए देखते हैं। Ishwaran the storyteller. One night Mahendra woke up from his sleep and saw a dark cloudy form. He broke out into a cold sweat. Was it a ghost? तो एक दिन क्या होता है, एक महेंद्र नाम का एक जो है कैरेक्टर है इस स्टोरी में, जो कि क्या होता है, नींद से अचानक से जगता है और वो क्या देखता है कि बहुत ही बादल कैसे हैं, डार्क हैं, बहुत ही डार्क है। और वो क्या है एक्चुअली कुछ क्लाउडी फॉर्म जैसा कुछ जो है, कोई शेप, कोई ऑब्जेक्ट जो है क्या है वहां पे बन रहा है। ही ब्रोक आउट इनटू अ कोल्ड स्वेट, और अचानक से क्या हुआ कि जो वो देख के क्या होता है, उनको जो है एकदम पसीना पसीना हो जाते हैं, बहुत ज्यादा जो है उनको जो है ऐसा लगता है कि गर्मी हो रही है आसपास। वॉज इट अ घोस्ट? तो क्या उन्होंने उस दिन घोस्ट देखा था, क्या उन्होंने उस दिन भूत देखा था, जिसकी वजह से ऐसी हालत उनकी हुई थी। आगे कहानी पढ़ते हैं, देखते हैं ऐसा क्या था। द स्टोरी वॉज नरेटेड टू गणेश बाई अ यंग मैन, महेंद्र बाय नेम। तो ये जो स्टोरी थी वो गणेश को किसने सुनाई थी? एक महेंद्र नाम के यंग मैन ने सुनाई थी। ही वॉज अ जूनियर सुपरवाइजर। वो क्या था एक्चुअली में, एक जूनियर सुपरवाइजर था इन अ फर्म, एक कंपनी में वो काम करता था। विच ऑफर्ड ऑन हायर सुपरवाइजर्स, जो कि एक्चुअली में क्या ऑफर करती थी, सुपरवाइजर्स को ऑन हायर, मतलब कोई भी व्यक्ति जिसको कोई अगर एक सुपरवाइजर चाहिए, कोई एम्प्लॉय चाहिए जो कि किसी काम को देख रेख करने के लिए चाहिए, तो वो कंपनी क्या करती थी, ऐसे लोगों को ऑफर करती थी एट वेरियस टाइप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन साइट्स। हालांकि ज्यादातर सुपरवाइजर्स की जरूरत कहाँ पे हुआ करती थी, जहाँ पे कुछ कंस्ट्रक्शन साइट हुआ करती थी, मतलब जहाँ पे कोई निर्माण काम जो है कुछ बन रहा होता था, चाहे कोई बिल्डिंग रही हो, चाहे फिर कुछ जो भी हो, किसी तरीके का कंस्ट्रक्शन अगर हो रहा था, तो उन जगहों पे ऐसे सुपरवाइजर्स की जरूरत होती है, जो कि दिन रात उसकी क्या करते हैं, देखभाल करते हैं। फैक्ट्रीज, ब्रिजेस, डैम्स एंड सो ऑन, मतलब कुछ इस तरीके के जो स्ट्रक्चर होते हैं उन जगहों पे। महेंद्राज जॉब वॉज टू कीप एन आई ऑन दी एक्टिविटीज एट दी वर्क साइट। तो महेंद्र का क्या काम था वहां पे मतलब जो उस साइट पे, यानी जो भी काम चल रहा था, उस जगह पे जो भी काम चल रहा था उसके ऊपर ध्यान रखना उसका काम था। He had to keep moving from place to place every now and then as ordered by his head office। और उसको क्या होता था, जैसे जैसे उसको हेड ऑफिस से उसके ऑर्डर आता था, तो उसको एक जगह से दूसरी जगह तक बेचारे को काफी जो है चलना पड़ता रहता था, कभी किसी जगह पे तो कभी किसी और जगह पे। फ्रॉम अ कोल माइनिंग एरिया टू अ रेलवे ब्रिज, कभी किसी कोल माइनिंग एरिया में रह रहा है, तो कभी रेलवे ब्रिज कंस्ट्रक्शन साइट पे रह रहा है जहाँ पे कि रेलवे का ब्रिज बन रहा हो। फ्रॉम देयर आफ्टर अ फ्यू मंथ्स टू अ केमिकल प्लांट, और फिर वहां से उसको जो है कुछ महीनों के बाद उसको एक केमिकल प्लांट पे जाना पड़ा, विच वॉज कमिंग अप समवेयर, जो कि कहीं पे नया बन रहा था। आगे देखते हैं। ही वॉज ए बैचलर। तो महेंद्र क्या था, एक्चुअली बैचलर था, मतलब जो है उसकी शादी नहीं हुई थी। हिज नीड्स वर सिंपल, और उसकी जरूरतें भी क्या थी, बहुत ही सिंपल थी। एंड ही वॉज एबल टू एडजस्ट हिमसेल्फ टू ऑल काइंड ऑफ ऑड कंडीशंस। और महेंद्र एक ऐसा व्यक्ति था जो कि क्या है, किसी भी तरीके की कंडीशन हो, किसी भी तरीके की परिस्थिति हो, हर परिस्थिति में अपने आप को एडजस्ट कर लेता था, मतलब जो है उसको कहीं भी जो है बहुत ज्यादा उसको दिक्कत नहीं होती थी। वेदर इट वॉज एन इल इक्विप्ड सर्किट हाउस, चाहे वो कोई जो है, इल इक्विप्ड का मतलब हो गया बेसिकली ऐसी कोई चीज जिसमें जो है कम से कम नेसेसरी की जो चीजें हैं वो ना हो। इल इक्विप्ड का मतलब नॉट हैविंग नेसेसरी रिसोर्सेज, मतलब कोई ऐसी जगह जहां पे जो नेसेसरी रिसोर्सेज एटलीस्ट जो होनी चाहिए वो भी ना हो, तो इल इक्विप्ड कहलाएगा। सर्किट हाउस का मतलब बेसिकली, ये जो सर्किट हाउस वर्ड है ये बहुत ही पुराना वर्ड है, और बेसिकली इसका ओल्ड टाइम में यूज इसलिए हुआ करता था, जैसे कोई गवर्नमेंट बिल्डिंग हुई जहाँ पे कुछ जो है लोग आके रुका करते हैं, जो कि किसी कंस्ट्रक्शन वर्क को देखा करते हैं,
ऐसे उस जगह को, उस रुकने वाली जगह को क्या कहते हैं, सर्किट हाउस कहते हैं। यानी कह सकते हैं कि उसे एक गेस्ट हाउस टाइप का है। तो सर्किट हाउस क्या है, अ गेस्ट हाउस फॉर गवर्नमेंट एम्प्लॉयज। बेसिकली क्या है, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए एक गेस्ट हाउस है जहां पे वो आसानी से आके रह सकें और किसी काम की निगरानी कर सकें। तो बेसिकली क्या था कि जो है उसको हर तरीके की जगह पे रहने की आदत थी, चाहे वो कोई इल इक्विप्ड सर्किट हाउस रहा हो और अब मेक शिफ्ट कैनवस, या फिर उसको किसी जो है मेक शिफ्ट मतलब टेम्परेरी कैनवस में भी रहना पड़े, टेम्परेरी तंबू में भी रहना पड़े तो भी वो रह लेता था। कैनवस टेंट इन द मिडल ऑफ अ स्टोन क्वेरी। और यहाँ तक कि वो कहाँ पे जो है मान लो कोई पत्थर की खान है, क्वेरी मतलब खान, माइन, उस जगहों पे भी वो आसानी से रह लेता था। बट वन एसेट ही हैड वाज हिज कुक। लेकिन उसके पास एक जो धरोहर थी, एसेट का मतलब क्या हो गया, धरोहर, वो क्या था, उसका कुक था, ईश्वरन, जिसका नाम क्या था, ईश्वरन। द कुक वॉज क्वाइट अटैच्ड टू महेंद्र। वो कुक जो क्या था, काफी जो है उसको महेंद्र से काफी लगाव था। क्वाइट अटैच्ड का मतलब काफी लगाव था। एंड फॉलोड हिम अनकंप्लेनिंगली वेरेवर ही वाज पोस्टेड। और वो हमेशा बिना किसी कंप्लेन के जो है महेंद्र के साथ, जहां भी महेंद्र की पोस्टिंग होती थी वहां पे वो चला जाया करता था। ही कुक्ड फॉर महेंद्र, वो महेंद्र के लिए खाना बनाता था। वॉश्ड हिज क्लॉथ्स, उसके कपड़े धोता था। एंड चैटेड अवे विद हिज मास्टर। यहाँ तक कि जब कभी जब वो शाम को फुर्सत में बैठा रहता था तो अपने जो है मास्टर यानी महेंद्र से काफी जो है चैटिंग यानी बातचीत भी किया करता था एट नाइट, रात में। ही कुड वीव आउट एंडलेस स्टोरीज। और ईश्वरन की एक और क्वालिटी थी, वो क्या थी, वो बहुत सारी कहानियां बना सकता था, कहानी बनाने में माहिर व्यक्ति था। एंड एनेक्डोट्स ऑन वेरिड सब्जेक्ट्स। तो एनेक्डोट्स का मतलब होता है एन अम्यूजिंग शॉर्ट स्टोरी। तो उसको जो है अक्सर कुछ छोटी सी कहानियां जो हंसाने के काम आए या फिर किसी को भी जो है उसका किसी का ध्यान आकर्षित करने के काम आए, ऐसी कहानियां बहुत जल्दी वो बना लेता था। और इन सब चीजों में क्या था, माहिर था वो। मतलब किसी वेरिड सब्जेक्ट का मतलब बहुत सारे कोई भी किसी भी तरीके का सब्जेक्ट हो, हर तरीके की कहानियां वो बना लेता था। ईश्वरन आल्सो हैड एन अमेजिंग कैपेसिटी टू प्रोड्यूस वेजिटेबल्स एंड कुकिंग इंग्रेडिएंट्स। और ईश्वरन की एक और बहुत ही अमेजिंग कैपेसिटी थी, अमेजिंग क्वालिटी थी, वो क्या थी कि वो क्या नाम है अगर वो, हालांकि वो लोग ऐसी जगह पे रह रहे थे जहां पे जो है आसपास कुछ था ही नहीं। जैसे अगर यहाँ की इस लाइन में देखें, सीमिंगली आउट ऑफ नो वेयर इन द मिडिल ऑफ अ डिसोलेट लैंडस्केप विद नो शॉप्स विजिबल ऑफ फॉर माइल्स अराउंड। हालांकि वो इस ऐसी जगह पे थे जहां पे एकदम आसपास कुछ था ही नहीं, एकदम डिसोलेट था। मतलब डिसोलेट का मतलब हो गया एक ऐसी जगह जिसको लोगों ने छोड़ दिया हो, अनइनहैबिटेड। डिसोलेट का मतलब क्या हो गया, अनइनहैबिटेड। लैंडस्केप का बेसिक मतलब क्या हो गया, कोई जो है एरिया, कोई रीजन विद नो शॉप्स, जहां पे आसपास कोई शॉप भी विजिबल ना हो, फॉर माइल्स अराउंड, लगभग मीलों तक। उस स्थिति में भी उसकी कैपेसिटी क्या थी कि वो जो है कहीं से भी पता नहीं कहां से वेजिटेबल और कुकिंग इंग्रेडिएंट ढूंढ के ले आता था। सीमिंगली का मतलब होता है, अगर हम बात करें तो सीमिंगली का मतलब होता है एन इंप्रेशन ऑफ हैविंग सर्टेन क्वालिटी। तो बेसिकली ये क्या थी, ईश्वरन के अंदर एक सर्टेन क्वालिटी क्या थी कि वो जो है ऐसी परिस्थिति में भी जहां पे कुछ भी नहीं हो, उन जगहों से भी पता नहीं कहां से वो जो है खाने की सब्जियां और खाने की चीजों को ढूंढ के ले आता था। ही वुड मिराकुलसली कंजर अप द मोस्ट डिलीशियस डिशेस मेड विथ फ्रेश वेजिटेबल्स विद इन एन आवर ऑफ अराइविंग एट द जिंक शीट शेल्टर एट द न्यू वर्क प्लेस। और उसकी एक और जो है खास टेंडेंसी थी, एक खास उसकी जो है कह सकते हैं कि एक और जो बात थी उसके अंदर, वो क्या थी कि इन सब के बावजूद वो क्या करता था, बहुत ही मिराकल के तरीके से, मतलब बहुत ही चमत्कारिक तरीके से कंजर अप। तो कंजर का मतलब होता है एन एक्ट ऑफ प्रोड्यूसिंग समथिंग मैजिकली। मतलब ऐसा लगता था कि कोई जो है जादुई तरीके से उसने कोई चीज तैयार कर दी हो। दी मोस्ट डिलीशियस डिशेस मेड विथ फ्रेश वेजिटेबल। बढ़िया जो है फ्रेश वेजिटेबल से बढ़िया सी एक अच्छी डिश, ऐसा लगता था कि वो जादुई तरीके से सब कुछ बना के रख देता था। विद इन एन आवर, एक घंटे में ही सब कुछ बना के रेडी ऑफ अराइविंग एट दी जिंक शीट। कहाँ पे, जिंक शीट का बेसिक मतलब क्या हो गया, जैसे जो क्या नाम है घर में जब छत नहीं होती है तो ऊपर जो सीट डालते हैं उसे क्या कहते हैं, जिंक सीट का। उसमें जो है सीमेंटेड सीट भी होती है, मेटालिक भी होती है। तो मेटालिक वाली क्या होती है, जिंक शीट होती है। और उस जिंक शीट वाले शेल्टर में, यानी उस छोटे से घर में जब वो आता था महेंद्र अपने काम से, जो कि उसका नया वर्क प्लेस था, तो ये सब चीजें तब जो है तब तक ईश्वरन बिल्कुल रेडी करके रखता था उसके लिए, बढ़िया सा खाना उसको पका के रेडी रखता था। आगे देखते हैं।
महेंद्र वुड बी अप अर्ली इन द मॉर्निंग, और महेंद्र जो है अक्सर उसकी आदत क्या थी, वो सुबह बहुत जल्दी ही उठ जाता था। एंड लीव फॉर वर्क आफ्टर ब्रेकफास्ट, और ब्रेकफास्ट करने के बाद जो है काम के लिए अपने चला जाता था। कैरिंग सम प्रिपेयर्ड फूड विद हिम, और अपने साथ क्या करता था, कुछ प्रिपेयर्ड यानी प्रिपेयर्ड फूड, लाइक जैसे आप लोग स्कूल जाते हैं तो आप टिफिन लेके जाते हैं, उसी तरीके से वो भी कुछ खाना जो है तैयार करा के साथ में अपने लेके जाया करता था। मीनवाइल ईश्वरन वुड टिडी अप द शेड, और तब तक वो क्या करता था, मीनवाइल मतलब उस दौरान जब वो काम महेंद्र काम पे हुआ करता था, तो ईश्वरन क्या करता था घर पे, वो अपने जो है शेड यानी जो छोटा सा जो कमरा था, जो टिन शेड वाला कमरा था, उसको क्या करता था, टीडीएफ करता था। टीडीएफ का मतलब क्या हो गया, क्लीन करना। टीडीएफ का बेसिक मीनिंग क्या हो गया, क्लीन। वॉश दी क्लॉथ्स, कपड़ों को धुलता था। एंड हैव अ लीजरली बाथ, और जो है एक बढ़िया से, लीजरली मतलब जो है काफी टाइम वाइम लेके अगर जो है कोई काम किया जाए तो उसे क्या कहेंगे, लीजरली। तो क्या करता था, खूब जो है एकदम मजे से जो है अच्छे से टाइम लेके ढेर सारा जो है कई बाल्टी पानी जो है, कई बकेट पानी जो है नहाता था। पारिंग सेवरल बकेट्स ऑफ वाटर ओवर हिज हेड, मतलब पारिंग का मतलब डालना, पारिंग का मतलब क्या हो गया, जो है पानी को अगर किसी ऊपर से उठा के ऐसे कहीं जो है गिरा है तो उसे क्या कहेंगे, हम पावरिंग कहेंगे, पावर कहेंगे, POUR। तो जो है क्या करता था, कई बाल्टी पानी जो अपने सर पे उठा के धीरे धीरे डालता रहता था। मटरिंग अ प्रेयर ऑल दी वाइल, और उस दौरान जब वो नहाया करता था, व्हेन ही यूज्ड टू टेक अ बाथ एट दैट टाइम, व्हाट ही यूज्ड टू डू, कुछ प्रेयर जो है अपने आप से ही, मटरिंग का मतलब स्पीक समथिंग टू वन सेल्फ, मतलब अपने आप से ही कुछ कहना। तो अपने आप से ही कुछ जो है कहते हुए एक प्रेयर जो है अपने मन में क्या करता था, बड़बड़ाया करता था। इट वुड बी अ लंच टाइम, और तब तक क्या जाता था, लंच का समय हो जाता था बाय देन। आफ्टर ईटिंग ही वुड रीड फॉर अ वाइल बिफोर डोजिंग ऑफ, और जो है उसके बाद खाना खाने के बाद क्या करता था, थोड़ी देर वो पढ़ता था। डोजिंग ऑफ मतलब सोने के पहले, बिफोर डोजिंग ऑफ मतलब सोने के पहले। द बुक वॉज यूजली सम पॉपुलर तमिल थ्रिलर रनिंग टू हंड्रेड्स ऑफ पेजेस, और यूजली जो किताबें पढ़ा करता था क्या करती हुआ करती थी, कुछ तमिल थ्रिलर बुक्स हुआ करती थी, मतलब जो है तमिल लैंग्वेज की किताबें पढ़ता था। और क्या कैसी किताबें हुआ करती थी, थ्रिलर मतलब ऐसी कहानियां जिसमें क्या हो, सस्पेंस हो, बहुत सारी चीजें जो है भरी हुई हूँ। रनिंग 200 ऑफ पेजेस, जो कि सैकड़ों पेजों की बुक हुआ करती थी। इट्स इमेजिनेटिव डिस्क्रिप्शंस एंड नैरेटिव फ्लरिसेस वुड होल्ड ईश्वरन इन थाल थ्राल, और उसकी जो है उसका जो उस ऐसी जो किताबें हुआ करती थी, उसकी जो इमेजिनेटिव डिस्क्रिप्शंस हुआ करती थी, मतलब जो जिस तरीके से इमेजिन करके चीजों को डिस्क्राइब किया करता होता था उन किताबों में, वो नैरेटिव क्या करता था, जो है ईश्वरन को एकदम जो है इंथ्राल मतलब जो है अपने एकदम कैप्टिवेट करके रखता था, मतलब उसको जो है एकदम एक तरीके से उसको बांध के, मतलब एक तरीके से उसको बांध के रखता था। आगे देखते हैं। His own descriptions were greatly influenced by the Tamil authors. यहाँ तक कि जब वो खुद कहानियां किसी को सुनाया करता था तो उसके भी जो डिस्क्रिप्शन हुआ करते थे, यानी जो क्या था, वो भी क्या था, काफी जो है तमिल राइटर्स से काफी मिलता जुलता था। दैट ही रेड, जो कि अक्सर वो पढ़ा करता था। When he was narrating even the smallest of incidents, और जब भी कभी वो किसी छोटी सी भी घटना को नरेट करता था, तो उस समय ही वुड ट्राई टू वर्क इन सस्पेंस एंड अ सरप्राइज एंडिंग इन टू दी अकाउंट, और वो क्या करता था, हमेशा कोशिश किया करता था कि उसमें क्या करे, उस छोटी सी घटना में भी क्या कर दे, सस्पेंस भर दे, और सरप्राइज एंडिंग उसकी होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, इंस्टीड ऑफ सेइंग दैट ही हैड कम अक्रॉस एन अपरूटेड ट्री ऑन दी हाईवे, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर उसको कहना होता था कि मान लो कि एक दिन क्या हुआ, जब वो हाईवे पे जा रहा था तो एक उखड़ा हुआ पेड़ जो है वहां पे पड़ा हुआ था, मान लो अगर उसको यही चीज डिस्क्राइब करनी होती थी तो कैसे डिस्क्राइब करता था, ही वुड से, वो कहता था, विद आईब्रोज सुटेबली आस्ड, और अपनी आईब्रोज को जो है काफी जो है आग करके, मतलब जो है कर्व करके एकदम जो है चेहरा और फेशियल एक्सप्रेशन पूरा बना के, एंड हैंड्स हेल्ड आउट इन अ ड्रामेटिक जेस्चर, और हाथों को एकदम जो है बाहर निकाल के एकदम ड्रामेटिक जेस्चर में खड़ा होके पूरा जो है डिस्क्राइब करना शुरू करता था। द रोड वाज डिजर्टेड, कहता था रोड पे उस समय कोई नहीं था, एंड आई वाज ऑल अलोन, और मैं सिर्फ अकेले वहां पे था। सडनली आई स्पॉटेड समथिंग दैट लुक्ड लाइक एन इनॉर्मस बुशी बीस्ट, और तभी मैंने अचानक से वहां पे देखा कि क्या था, एक बहुत ही बड़ा सा बुशी बीस्ट, मतलब जो है डेंसली, अगर कैसे कोई किसी चीज की सराउंडिंग अगर कैसी है, डेंस है, तो उसे क्या कहेंगे, बुश है, बुशी कहेंगे। एक बहुत ही बुशी बीस्ट वहां पे जो है क्या था, पड़ा हुआ था। लाइंग स्प्रॉल्ड अक्रॉस दी रोड, पूरे जो है रोड पे एकदम
फैला हुआ था। आई वॉज हाफ इंक्लाइंड टू टर्न एंड गो बैक। और फिर कहता है मेरा मन तो एकदम घबरा रहा था और मैं सोच रहा था कि मैं वापस मुड़ूं और वापस चला जाऊं। बट एज आई केम क्लोजर, लेकिन जैसे ही मैं और नजदीक गया, आई सॉ दैट इट वॉज अ फॉलन ट्री। और तो मैंने देखा कि वो क्या था, एक गिरा हुआ पेड़ था। विद इट्स ड्राई ब्रांचेस स्प्रेड आउट, और उसकी सूखी ब्रांचेस क्या थी, जो है फैली हुई थी। महेंद्र वुड stretch himself back in his canvas chair and listen to Isran's tales uncritically। और महेंद्र क्या करता था, अपने आप को जो एकदम कैनवस चेयर पे अपनी जो है आराम से जो है बैठ जाता था, पैर वैर फैला के, और फिर उसके बाद जो है क्या करता था, ईश्वरन की कहानियां एकदम ध्यान से सुना करता था। अनक्रिटिकली का मतलब उसकी स्टोरी पे कोई कमेंट नहीं करता था, मतलब किसी तरीके का क्रिटिसिज्म जो है उसकी कहानियों में नहीं किया करता था। अच्छा, इस पार्ट के कुछ हार्ड वर्ड्स, जैसे इन्फ्लुएंस्ड का मतलब क्या हो गया, इफेक्ट। आस्क्ड का मतलब हो गया कर्व्ड। जेस्चर का मतलब मूवमेंट ऑफ अ हैंड और द हेड टू एक्सप्रेस आइडियाज। डेजर्टेड का मतलब एबंडेंट, मतलब जो है जहां पे कोई ना रह रहा हो। एनामस मतलब वेरी बिग इन साइज। बुशी का मतलब डेंस ग्रोथ ऑफ प्लांट्स। बीस्ट का मतलब अ लार्ज एनिमल और एंड अ डेंजरस एनिमल। स्प्रॉल का मतलब स्प्रेड ओवर अ लार्ज एरिया। तो ये सब कुछ जो है इस पार्ट में वर्ड्स थे जो कि क्या थे, डिफिकल्ट वर्ड्स थे। आगे देखते हैं। द प्लेस आई कम फ्रॉम इज फेमस फॉर टिम्बर। ईश्वरन वुड बिगिन, तो फिर ईश्वरन क्या करता है, जो है कहानी को आगे डिस्क्राइब करना शुरू करता है और कहता है कि जिस जगह से मैं आता हूँ, जिस जगह का मैं रहने वाला हूँ, वो एक्चुअली में किसके लिए फेमस है, टिम्बर यानी लकड़ी के लिए फेमस है। मतलब वहां पे बहुत सारी तरीके की लकड़ी पाई जाती है। देर इज रिचली वुडेड फॉरेस्ट ऑल अराउंड, और वहां पे आसपास एकदम बहुत सारे जो है अलग अलग खास तरीके के जो है पेड़ों वाले जंगल चारों तरफ है। द लॉग्स आर हॉल्ड ऑन टू दी लॉरीज, और लॉग्स को क्या, लॉग्स का मतलब अ चंक ऑफ वुड, मतलब एक लकड़ी का जो है बड़ा सा टुकड़ा, उसे क्या कहते हैं, लॉग कहते हैं। तो वो क्या कहता है कि जो लॉग्स है वो क्या करते थे, हॉल्ड ऑन टू दी लॉरीज बाई एलिफेंट्स। तो हॉल्ड का मतलब होता है पुल और ड्रैग विद एफर्ट, मतलब किसी चीज को बड़ी मेहनत से खींचना, उसे क्या कहेंगे, हॉल्ड कहेंगे। तो कहता है कि जो जो वुड हुआ करती है, यानी जो लॉग्स हुआ करते हैं, वो क्या करते थे, लॉरीज। लॉरीज का मतलब एक बड़ा सा जो है व्हीकल, जो कि हैवी चीजों को ट्रांसपोर्ट करने के लिए काम में लाया जाता है। तो कहता है कि वो एक ऐसी जगह का रहने वाला है जहाँ पे चारों तरफ जंगल है, और बेसिकली अपनी जो है लकड़ियों के लिए फेमस है, जो है इमारती लकड़ियों के लिए, मतलब जो अच्छी लकड़ियां हैं जो कि बाहर मार्केट में जिनकी काफी वैल्यू, उनके लिए फेमस है। और वो लकड़ियां क्या होती हैं, बहुत ही एफर्ट करके खींची जाती हैं, किसके द्वारा, एलिफेंट्स के द्वारा। और फिर कैरी कैसे की जाती है, एक लॉरी में, मतलब एक बड़े से व्हीकल में कैरी की जाती हैं। दे आर ह्यूज वेल फेड बीस्ट। और फिर वो एलिफेंट के बारे में डिस्क्राइब करता है। एलिफेंट क्या है, बहुत बड़े से जानवर हैं जो कि बहुत सारा खाते हैं। वेल फेड का मतलब बहुत सारा खाते हैं। When they turn wild, even the most experienced mahout is not able to control them। तो कहता है कि ये जब ये जानवर यानी जो एलिफेंट जो है, जब वो कभी मैड हो जाते हैं, यानी जब पागल हो जाते हैं, तो क्या होता है, इवन ऐसा माहौत, माहौत का मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो एलिफेंट की पीठ के ऊपर बैठ के फिर उसको क्या करता है, चलाता है। तो कहता है अगर कोई बहुत ही एक्सपीरियंस्ड माहौत होगा तो भी वो जो है उसको कंट्रोल नहीं कर पाता है। तो माहौत का मतलब पर्सन हु राइड्स एन एलिफेंट। आफ्टर दिस प्रोलॉग ईश्वरन वुड लॉन्च इनटू एन इलेबोरेट एनेक्डोट इन्वॉल्विंग एन एलिफेंट। तो फिर उसके बाद क्या करता था उसने, प्रोलॉग, अगर प्रोलॉग की बात करें तो प्रोलॉग का मतलब होता है इंट्रोडक्शन ऑफ अ लिटरेरी वर्क, मतलब किसी तरीके की कहानी को सुनाने के पहले जो उसको इंट्रोडक्शन दिया जाता है उसे क्या कहते हैं, प्रोलॉग कहते हैं। तो जो है अब हालांकि अब ईश्वरन क्या करता है, वो पहले किसी कहानी को सुनाने के पहले उसका कुछ इंट्रोडक्शन देता है। तो यहाँ पे उसने इंट्रोडक्शन दे दिया है कि वो किस तरीके की कहानी सुनाने वाला है, एक जंगल की कहानी है और एक एलिफेंट की कहानी है। और फिर उसके बाद वो बताता है कि जो है अपने आप को जो है क्या करेगा, फिर बहुत सारी एनेक्डोट, मतलब छोटी कहानियां भी उसके बारे में जो सुनाएगा, शॉर्ट स्टोरी जो कि क्या हो, काफी अम्यूजिंग हो। ईश्वरन वुड लॉन्च इनटू एन इलेबोरेट एनेक्डोट इन्वॉल्विंग एन एलिफेंट। फिर उसके बाद जो क्या करेगा, एक बड़ी जो है बढ़िया सा अच्छे से एक्सप्लेन की हुई कहानी को जो है, अम्यूजिंग स्टोरी को सुनाना शुरू करेगा, जिसमें क्या हो, एक एलिफेंट जो है सेंट्रल कैरेक्टर हो। वन डे अ टस्कर escaped फ्रॉम द टिम्बर यार्ड एंड began टू रोम अबाउट। तो उस दिन कहानी वो जो सुनाना शुरू करता है, वो कहता है कि एक दिन एक टस्कर, टस्कर एक और टर्म है जो कि एलिफेंट के लिए यूज किया जाता है। एक दिन एक हाथी जो क्या होता है, जंगल से भागता है। टिम्बर यार्ड, टिम्बर यार्ड मतलब वो इलाका जहाँ पे बहुत सारी जो है लकड़ियां रखी जाती हो, प्लेस वेयर लॉट्स ऑफ
टिम्बर इज केप्ट, उसे क्या कहेंगे, टिम्बर यार्ड। एक दिन एक टिम्बर यार्ड से एलिफेंट क्या होता है, बाहर निकलता है, भागता है, एंड बिगेन टू रोम अबाउट, और फिर जो है आसपास जो है घूमना शुरू कर देता है। स्टैम्पिंग ऑन बुशेस, और वो क्या करता है, स्टैम्पिंग। स्टैम्पिंग का मतलब होता है वॉक विद हेवी स्टेप्स, मतलब जो है बड़े बड़े अपने पैरों को बहुत तेजी से रखते हुए जो है वो आगे बढ़ता है। ऑन बुशेस मतलब जो है जो डेंसली पॉपुलेट जो है क्या होते हैं, प्लांट्स होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं, बुशेस कहते हैं, उनके ऊपर पैर रखते हुए आगे बढ़ता है। टीयरिंग ए आप वाइल्ड क्रीपर्स, और जो है जो वाइल्ड क्रीपर्स होते हैं जो कि ढेर सारे जो है जमीन पे फैले हुए होते हैं, उनको क्या करता है, एकदम तोड़ते हुए फाड़ते हुए जो आगे बढ़ता है। एंड ब्रेकिंग ब्रांचेस एट विल, और जहां उसका मन करता है वहां पे पेड़ों की जो है ब्रांचेस को भी पकड़ के तोड़ देता है। यू नो सर, हाउ एन एलिफेंट बिहेव्स व्हेन इट गोज मैड, तो कहता है खैर आपको पता है सर कि एक एलिफेंट किस तरीके से बिहेव करता है जब वो पागल हो जाता है। Iswaran would get so caught up in the excitement of his own story that he would get up from the floor and jump about. और अक्सर जब कहानियां सुनाया करता था ईश्वरन, तो क्या होता था कि वो अपनी कहानी में इतना ज्यादा मगन हो जाता था कि वो क्या करता था, खड़ा हो जाता था, एक्साइटमेंट में खड़ा हो जाता था, और उसके बाद जो है एकदम पूरा एक्टिंग के साथ कहानी अब जो है सुनाना शुरू कर देता था। ऐसा लगता था कि वो सब कुछ खुद ही कर रहा है। अब पूरे जो है फ्लोर पे इधर उधर जंप करके कहानियां सुनाया करता था। स्टैम्पिंग हिज फीट इन एमुलेशन ऑफ द मैड एलिफेंट, और जिस एक्चुअली में वो क्या करता है, उस एक्ट को जो जिस एक्ट को डिस्क्राइब करना चाहता है उसको पूरा कॉपी करते हुए जो है डिस्क्राइब करने की कोशिश करता है। उसी तरीके से जैसे कि एक हाथी जब स्टैम्पिंग करते हुए चलेगी तो भी क्या करता है, वो कैसे उसको डिस्क्राइब करता है, अपने पैरों को ही जमीन पर कस कस के जो है रखता है। एमुलेशन का मतलब होता है इमिटेशन, यानी कॉपी करना। एकदम एग्जैक्टली उसको उसी तरीके से कॉपी करने की कोशिश करता है जिस तरीके से एक एलिफेंट जो है चल रहा होगा, मतलब एक पागल एलिफेंट जिस तरीके से चल रहा होगा उसी तरीके से उसको कॉपी करके चलने की कोशिश करके भी दिखाता है। तो इस तरीके से वो कहानी में अपने बहुत ज्यादा खो जाया करता था। आगे देखते हैं। थैंक यू एवरीवन फॉर वाचिंग पढ़ाई में डीजी, एंड कमिंग अप नेक्स्ट विद ईश्वरन द स्टोरी टेलर पार्ट 2। सो स्टे ट्यून, एंड अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं जो भी वीडियोस डालूं उसकी अपडेट आपको आसानी से मिलती रहे। थैंक यू वंस अगेन, मे गॉड ब्लेस यू।